Dear students, good morning. Welcome to online class. Today I am going to teach you a very inspiring and heart-touching poem, The Voice of the Rain, composed by a well-known American poet, Walt Whitman. I am going to recite the first stanza. And who art thou, said I to the soft falling shower, which stands to tell, gave me an answer as here translated. I am the poem of earth, said the voice of rain. Eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea, upward to heaven when vaguely formed altogether changed and at the same. In the opening stanza, the poet has described here the beautiful scene of the rain, the voice of rain. Means here the poet has personified the rain and dialogue with the rain. And who art thou? The poet asked the question to the rain, who art thou? आप कौन है? Said I to the soft falling shower, बहुत मंद मंद धीमे से सॉफ्ट फॉलिंग शावर जो रिमझिम बौछार गिर रही थी, उससे पूछा कवि ने, तुम कौन हो? विच स्टैंड्स टू टेल, गेव मी एन आंसर। कवि कहता है कि जो उत्तर मुझे प्राप्त हुआ वो बड़ा ही अद्भुत उत्तर था, जिसको कि एज हियर ट्रांसलेटेड मैं उसका अनुवाद कर रहा हूँ। उसमें कहा कि आई एम पोइम ऑफ अर्थ, मैं पृथ्वी की कविता हूँ। सेड द वॉइस ऑफ द रेन, वर्षा की बौछार की आवाज़ ने कहा मैं पृथ्वी की कविता हूँ। इटर्नल आई राइज इम्पेलेबल आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी। मेरी उत्पत्ति मीन्स वर्षा कह रही है मेरी उत्पत्ति पृथ्वी से हुई है और अगाध सागर से हुई है। बॉटमलेस सी मीन्स बहुत ही फैदमलेस और गहरा सागर, एक्सट्रीमली डीप। अपवर्ड टू हेवन, और उसके बाद में वहाँ से उत्पत्ति होकर के आसमान की ओर अपवर्ड टू हेवन गई। वेंस वेगुली फॉर्म्ड ऑल टुगेदर, और जहाँ पर बहुत ही अजीब किस्म का जो है आकार धारण किया। ऑल टुगेदर चेंज, अपने आप को परिवर्तन किया। एंड एट द सेम, यहाँ ऑक्सीमोरन फिगर ऑफ स्पीच है, मतलब चेंज किया और चेंज करने के बाद फिर भी स्थिरता ऐसी कि मतलब जैसी थी वैसी ही रही। तो इस तरह से बहुत ही यहाँ पर पर्सनिफिकेशन फिगर्स ऑफ स्पीच के रूप में कवि और वॉइस ऑफ रेन जिससे कवि ने प्रश्न किया और उसके उत्तर को कवि ने ट्रांसलेट किया। तो वेरी हार्ट टचिंग लाइन्स। नाउ आई एम कंटिन्यूइंग द सेकेंड स्टेंजा। I descend to lap the dark atomies, dust layers of the globe, and all that in them without me were seeds only latent unborn, and forever by day and night I give back life to my own origin, and make pure and beautify it for song issuing from its birthplace after fulfillment, wandering ragged or unragged, duly with love returns. In this opening stanza, the voice of rain continues, I descend to lap and the darts at me. आसमान से पुनः बूंदों के रूप में जब उतरती हूँ, डिसेंड मीन्स उतरती हूँ, टू लैप माने धोने के लिए, साफ सुथरा बनाने के लिए, जो सूखी पड़ी हुई तमाम धूल, रेत और सूक्ष्म कण मिट्टी के, इन सब को जो है इस पृथ्वी पर जो बिल्कुल बेकार
पृथ्वी को जिसने गंदा कर दिया था उसको धुलने के लिए, उसको साफ करने के लिए मैं आसमान से नीचे पृथ्वी पर उतरती हूँ। एंड ऑल दैट इन देम विदाउट मी वर सीड्स, और पृथ्वी में पड़े हुए जो बीज थे वो अनअंकुरित थे, अंकुरित नहीं थे, बेकार पड़े हुए थे, तो उनको पुनर्जीवन देने के लिए। एंड फॉर एवर डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजिन, और उनको उनमें नया जीवन देने के लिए उन्हें साफ़ सुथरा, और जहाँ से मेरी उत्पत्ति हुई है पृथ्वी से, तो उसको बहुत ही आकर्षक और सुंदर बनाने में पूरे दिन रात प्रयास किया कि उसमें पुनर्जीवन आए, अच्छा हो वहाँ का, वो जहाँ से उत्पत्ति हुई वो भूमंडल खूबसूरत बने। ये प्रयास रात दिन होता रहता है। एंड मेक प्योर एंड ब्यूटीफुल इट, उसे शुद्ध और सुंदर बनाने का प्रयास रात दिन चलता रहता है। फॉर सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस, जैसे गीत कहीं से उत्पन्न होता है उसके बाद में वो चारों तरफ घूमता फिरता, कोई उसे सुना है या नहीं सुना है, आफ्टर फुलफिलमेंट, अपना कार्य पूरा करने के बाद, वांडरिंग रैग्ड अनरैग्ड ड्यूली विद लव रिटर्न्स, और उसकी पुनर्वापसी हो जाती है। तो इसी तरीके से जल चक्र क्या होता है, समुद्र से वाष्प बन कर के आसमान में बादलों के रूप में हुआ, और उसके बाद फिर वर्षा के रूप में पृथ्वी पर आया, पृथ्वी में नया जीवन ला दिया। जो चारों तरफ नीरस था, शुष्क वातावरण था, उसमें नया जीवन ला दिया, और अपना जहाँ से उत्पत्ति हुई उस स्थान को बहुत खूबसूरत और शुद्ध बनाने में उसका पूरा योगदान हुआ। तो इन दिस वे दिस पोएम इंस्पायर्स अस टू मेक आवर नेटिव लैंड वेरी प्योर एंड ब्यूटीफुल, because the voice of rain inspires us to make our origin, to make our native land pure, clean and full of greenery and beautiful. I hope, my dear students, you liked this poem, and you will follow whatever the poet is inspiring here. We will meet with new topic in the next video. Till then, goodbye. Have a nice day.